हाय ऑल एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मैं फिर से एक न्यू ब्लॉग में। और आज हम करने वाले हैं बोया BY-MM1 की अनबॉक्सिंग और करेंगे इसके साथ साथ माइक टेस्टिंग भी। तो आइए चलते हैं, बिना किसी देरी के करते हैं इसकी पहले अनबॉक्सिंग। तो ये है बोया BY-MM1 माइक। यहाँ पे आपको बोया की ब्रांडिंग मिल जाएगी और यहाँ पे मॉडल नंबर मिल जाएगा देखने को, और साइड में भी मॉडल नंबर देखने को मिल जाएगा। अगर बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे बैक साइड में कुछ फीचर इसके लिखे हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। चलिए गाइस, अब करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो डब्बा अब हो गया है खाली, इसको रखते हैं साइड में। तो यहाँ पे हमको कुछ देखने को मिल जाता है बोया की तरफ से स्टिकर, और यहाँ मैनुअल, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इसको भी कभी कदार पढ़ लिया करिए। ये रहा बोया का वारंटी कार्ड, और यहाँ पे इसमें देखने को हमें मिल जाता है एक माइक होल्डर, क्योंकि इसमें सेट होगा, वो भी हम अभी आपको करके दिखाएंगे। कुछ दिखने में इस प्रकार है। ये है, यहाँ हमें मिल जाती है 2 डेटा केबल, जो कि एक कैमरा से सेट कनेक्ट होगी और एक सेल फोन से है। तो यहाँ पे आपको लिखा भी है, मेंशन भी है यहाँ पे स्मार्टफोन, आप देख सकते हैं। इसको रखते हैं साइड में। और सबसे बढ़िया बात यह है कि बोया की तरफ से ये पाउच भी दिया जाता है। काफ़ी अच्छा मटेरियल है लेदर का पाउच। सबसे बढ़िया बात तो मुझे ये लगी कि बाइक कैरी करने के लिए इन्होंने ध्यान रखा है सारी चीज़ों का। और ये रहा हमारा माइक, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है बोया की ब्रांडिंग। ये फ़िल्टर, नॉइस फ़िल्टर, और इसको अभी हम इससे निकाल के आपको पूरा माइक दिखाते हैं। काफ़ी सॉफ्ट सा है ये, काफ़ी सॉफ्ट सा है और काफ़ी क्वालिटी अच्छी है। और ये रहा हमारा माइक मेन, दिखने में कुछ इस तरीके से है। यहाँ आपको बोया की ब्रांडिंग मिल जाएगी। चलिए अब इसको करते हैं टेस्ट। इन सबको हटाते हैं। तो गाइस, ये है मेरा ट्राइपॉड, और अब हम इस होल्डर को इसके ऊपर माउंट करेंगे। और ये वो वाला होल्डर नहीं है माउंट, यहाँ पे एक कट होता है, बट इसमें अभी करेंगे कोई जुगाड़। तो आइए पहले इसको लगाते हैं, फिर इसको पहले हम कर लेंगे साइड।
थोड़ा इसके ऊपर भी लगाएंगे फेविक्विक। ताकि अच्छे से पकड़ ले। करेंगे इसके ऊपर माउंट। थोड़ी देर इसको सूखने देंगे। सॉरी, निकल गया है। साइड से भी डाल देंगे फेविक्विक थोड़ा थोड़ा, ताकि मजबूती पकड़ बनी रहे। अब इसको थोड़ी देर सूखने देंगे। तो वैसे ये मैंने यहाँ पे इस पे माउंट कर दिया है फेविक्विक की मदद से, यहाँ पे चिपका दिया है। और चलिए अब लगाते हैं ट्राइपॉड में, देखते हैं इसका। ये अभी यहाँ पे टाइट कर दिया है। ये हमारा माइक, तो क्या अब इसके ऊपर माउंट करेंगे और ये आपका हो जाता है कंप्लीट। ये रहा मेरा सेल फोन, इसको ऐसे यूँ लगा देंगे। और ये केबल जो है ये ध्यान रखिएगा स्मार्टफोन में माइक्रो की के पीछे अच्छे से इसको पूरा पुश कर दीजिएगा जब तक कि कट से आवाज़ बोले ना। दूसरी तरफ की केबल सेलफोन में। गाइस आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे होंगे जो कि मैं अभी इस समय रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये बोया का BY-MM1 के माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मुझे नहीं पता कि आवाज़ कैसी आ रही है, कैसा ये परफॉर्म कर पा रहा है। अगर इसके प्राइस की बात करूँ, मैंने जो लिया है वो 1600 रुपये का लिया है। और अगर आप लेना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए ब्लॉग में।